First, we'll see what is the meaning of hydrocarbon, the compound. Which contain compound which contain carbon and hydrogen as the only elements are called as hydrocarbon. What is hydrocarbon? The compound which contain only two elements, carbon and hydrogen. So the jinke paas do hi element rahenge, carbon and hydrogen, they are called as hydrocarbon. Okay. The compound which contain one element is a carbon, other element is a hydrogen, are called as hydrocarbon. And we have to study about the first hydrocarbon. The first hydrocarbon is alkane. So first we study about the alkane, correct? So first hydrocarbon is alkane. Now what is alkane? Alkanes are aliphatic. Alkanes are aliphatic saturated hydrocarbons containing carbon single single bond, correct? What are alkane? Alkanes are aliphatic. Aliphatic means open chain. Saturated means what? They contain carbon-carbon single bond. So alkanes are aliphatic saturated hydrocarbon. मतलब alkane में क्या रहेगा? Aliphatic मतलब open chain structure रहेगा. Alkane में open chain structure रहेगा. Saturated का मतलब they will have the carbon-carbon single covalent bond. And they contain only two element, hydrogen and carbon. So what are the alkane? Alkanes are aliphatic saturated hydrocarbons containing carbon-carbon single covalent bond, correct? Then we'll see, they have general formula. Alkane have a general formula CnH2n+2. Alkane have a general formula CnH2n+2. मतलब कोई भी alkane अगर हो, where n stand for number of carbon atoms in the alkane, molecule. See, alkane have a general formula CnH2n+2. Alkane have the general formula CnH2n+2, where N stands for what? Number of carbon atom in the alkane molecule, where N stands for
number of carbon atom in the alkane molecule. Like for example, if I write down the formula here, if N CN H2N plus 2, if write N equal to 1, अगर हम n इक्वल टू वन लिखते हैं तो व्हाट यू गेट हियर C1 H2 into 1 2 2 into n is 1 n 1 2 into 1 1 into 2 so CH4 and we know that the CH4 is called as a methane. N equal to 2 अगर आप n इक्वल टू 2 लिखते हो तो यहाँ पे क्या आएगा C2 एंड n इक्वल टू 2 मतलब 2 2 इज 4 4 प्लस 2 6 C2H6 एंड C2X इज कॉल्ड एज ईथेन. n इक्वल टू 3 इफ आई राइट n इक्वल टू 3 तो यहाँ पे क्या आएगा C3 n इक्वल टू 3 C3 3 2 इज 6 प्लस 2 8 C3H8 C3H8 is called as a propane. C3H8 is called as a propane. N equal to 4. C4H10. C4. N equal to 4. C4. Or 4. 4 into 2, 8. 8 plus 2, 10. C4H10. C4H10 is called as a butane. N equal to 5. C5. 5 to the 10 plus 2, 12. C5 H12 is called as a pentane. So these are the alkane we are having here. Okay. By using the formula of N equal to 1, we got methane. By using n equal to 2, we got ethane. N is equal to 3, we got propane. N is equal to 4, we got butane. And n is equal to 5, we got pentane. And we know the methane formula is what? CH4. Ethane formula is what? C2H6. Propane formula is C3H8. Butane formula is C4H10. And pentane formula is what? C5H12. Pentane, correct? Now we'll go for the next. So what we have seen here, what are hydrocarbon? The element which contains only two elements, carbon and hydrogen, are called as hydrocarbon. Which is the first hydrocarbon? The first hydrocarbon is the alkane. What are alkane? Aliphatic saturated hydrocarbon containing carbon-carbon single covalent bond, and they have the general formula CnH2n+2. And by using this general formula, we got the various alkanes here. Methane, ethane, propane, butane, and pentane. The first five alkane. First five alkane. Okay. Now go for the next heading. The next setting we are having is what? Isomerism in alkanes. The next setting is isomerism in alkane. Now, isomerism means what? Isomerism means, first I will say methane. CH4. Ethane. C2H6. And propane C3H8. What I have written here, methane CH4, ethane C2H6, and propane C3H8. C3H8
does not show any, does not exhibit or does not show does not show isomerism. मतलब ये लोग isomerism नहीं बताएंगे. कौन कौन isomerism नहीं बताएगा? Methane, ethane, propane. They does not show any, they does not show isomerism. Now what is isomerism? Isomerism means what? Two or more compounds having same two or more compounds having same molecular formula but different formula are called isomerism. What is isomerism? Two or more compounds, correct? Two or more compounds having same molecular formula, having same molecular formula, but different structural formula. But different structural formula are called as isomerism, and the compound which show isomerism are called as isomer. The compound which shows isomerism are called as what? Isomer. So what is isomerism? Two or more compounds, correct, having the same molecular formula. मतलब उनका molecular formula same रहेगा, but they will be having different structural formula. Same molecular formula, but different structural formula are called as isomerism. The compound which shows the isomerism are called as what? Isomer. So now I just write down here example isomers of butane. Isomers of butane. हमारे पास क्या रहेगा? Isomers of butane. Isomers of butane. Now what is butane formula? C4H10, and this is molecular formula. So what is the molecular formula of the butane? C4H10 is the molecular formula of the butane. Now structure, the structure, first structure we can write this way: 1, 2, 3, and 4, four carbon atom. 1, 2, 3, 4 carbon atom, and we know the value, there's only one bond, so we can write here 3 hydrogen CH3. Two bonds, we can write here 2 hydrogen. Here also there are two bonds, we can write here 2 hydrogen, and here we can write 3 hydrogen. CH3 CH2 CH2 CH3, and this is called as N butane. N मतलब नॉर्मल चेन. N का मतलब क्या हुआ? नॉर्मल चेन. ऑल कार्बन आइटम आर इन द स्ट्रेट चेन. When all carbon atom are in the straight chain, it is called as the N butane. It is called as the N butane. N butane. Now N butane is a common name. And only butane is
IUPAC name. So N-butane is called as a common name, and only butane is called as the IUPAC name. Now what is other isomer? इसका दूसरा isomer क्या रहेगा यहाँ पे? देखो यहाँ पे carbon कितने थे? 1, 2, 3, 4. 4 carbon. Hydrogen कितने हैं? देखो 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 hydrogen. 4 carbon atom and 10 hydrogen atom. Alright, other structure here 1, 2, 3, 4. Correct? So carbon is having here what? The carbon already one bond is there. So how many more hydrogen? 3. Only one bond is there. So how many more hydrogen? 3. 3 bonds are there. So how many hydrogen atom? 1. And only one bond is there, so how many hydrogen atom? 3. Correct? 1, 2, 3, 4. Carbon count karo, carbon dekho kitne carbon hai. 1, 2, 3, 4. 4 carbon atom. Hydrogens are 3 plus 3, 6 plus 3, 9 plus 1, 10. 10 hydrogen. The dono ka molecular formula same hai. Iska bhi molecular formula kya aa raha hai? C4H10. Aur yahan pe bhi molecular formula kya aa raha hai? C4H10. लेकिन दिस कंपाउंड इज कॉल्ड एज आइसो ब्यूटेन एंड आइसो ब्यूटेन इज अ कॉमन नेम. नाउ व्हाई आइसो हियर? बिकॉज ये अगर हमारा लॉन्गेस्ट चेन है, तो ये हमारा सेकेंड कार्बन एटम है, या सेकेंड लास्ट बोल सकते हो. आइदर यू कैन कॉल इट एज अ सेकेंड और यू कैन कॉल इट एज अ सेकेंड लास्ट. तो अगर ये हमारा फर्स्ट कार्बन एटम है तो ये हमारा लास्ट कार्बन एटम है, ये क्या बनेगा? सेकेंड लास्ट बनेगा. तो आइदर वी कैन से सेकेंड और वी कैन से सेकेंड लास्ट कार्बन एटम, डिपेंड. लेकिन यहाँ पे सेकेंड कार्बन एटम भी बोल सकते हो या सेकेंड लास्ट कार्बन एटम भी बोल सकते हो. अगर सेकेंड कार्बन पे एक ही मिथाइल ग्रुप रहेगा, CH3 इज कॉल्ड एज विच ग्रुप? मिथाइल. सेकेंड लास्ट कार्बन पे अगर एक ही मिथाइल ग्रुप रहेगा तो उसे क्या लिखना है? आइसो. और हाउ मेनी कार्बन आइटम्स आर देयर? 1, 2, 3, 4. 4 इज कॉल्ड एज अ ब्यूटेन. तो व्हाई द नेम इज आइसोब्यूटेन? आइसोब्यूटेन क्यों लिखा हुआ है? बिकॉज सेकेंड कार्बन आइटम पे एक मिथाइल ग्रुप आ रहा है. सेकेंड कार्बन के ऊपर अगर एक मिथाइल ग्रुप आ जाएगा तो क्या लिखना है? आइसो लिखना है. सेकेंड और सेकेंड लास्ट. इफ ओनली वन मिथाइल, इफ ओनली वन मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट ऑन सेकेंड और सेकेंड लास्ट कार्बन एटम ऑफ चेन, then it is called as iso. मतलब अगर वन मिथाइल ग्रुप रहेगा कहाँ पे? सेकेंड या सेकेंड लास्ट कार्बन पे. सेकेंड या सेकेंड लास्ट कार्बन के ऊपर अगर एक मिथाइल ग्रुप रहेगा तो इट इज कॉल्ड एज iso. इसलिए इसका नाम क्या है? आइसो ब्यूटेन. और अगर IUPAC नेम लिखना है तो IUPAC नेम क्या लिखोगे? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2 पे क्या आ रहा है? मिथाइल आ रहा है. 2 पे मिथाइल आ रहा है तो योर नेम विल बिकम व्हाट? 2 मिथाइल. 2 पे मिथाइल आ रहा है. एंड हाउ मेनी कार्बन आइटम इन द चेन? 1, 2, 3. 3 कार्बन आइटम इन द चेन कैन बी कॉल्ड एज अ प्रोपेन. This is which name? ये हमारा IUPAC नेम है. ये हमारा IUPAC नेम. Isobutane is a common name and 2-methyl group. 2-methyl क्यों? Because 1 second carbon पे क्या आ रहा है? Methyl आ रहा है. Second carbon पे methyl आ रहा है तो 2-methyl. And how many carbon atom are in the chain? 3 carbon atom. So it is called as a propane. 3 carbon atom is a propane. और carbon carbon के बीच में single bond है, इसलिए suffix यहाँ पे क्या आ जाएगा? AN. Isomerism में क्या लिखो?
इसका भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या आ रहा है देखो, वन कार्बन आइटम, टू कार्बन आइटम, थर्ड कार्बन आइटम एंड फोर्थ कार्बन आइटम, फोर कार्बन आइटम है। हाइड्रोजन आर 3+3 6+3 9+1 10, तो नंबर ऑफ कार्बन आइटम आर 4, हाइड्रोजन आइटम यहाँ पे भी नंबर ऑफ कार्बन आइटम 4, हाइड्रोजन आइटम आर 10, दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है बट स्ट्रक्चर अलग अलग है, इसलिए इसे क्या बोलेंगे हम लोग, आइसोमर ऑफ ब्यूटेन। तो ब्यूटेन के कितने आइसोमर्स है, पहला आइसोमर है एन ब्यूटेन वाला और दूसरा आइसोमर है आइसोब्यूटेन वाला, एन ब्यूटेन एंड आइसोब्यूटेन। आइसोब्यूटेन का भी लिखना है कि अगर हमारे पास एक ही मिथाइल ग्रुप रहेगा, अगर हमारे पास एक ही मिथाइल ग्रुप रहेगा सेकेंड या सेकेंड लास्ट कार्बन आइटम ऑफ द चेन में तो इट इज कॉल्ड एज आइसो। अगर हमारे पास एक ही मिथाइल ग्रुप रहेगा सेकेंड और सेकेंड लास्ट कार्बन आइटम देन इट इज कॉल्ड एज आइसो। ओके, एग्जाम्पल टू, आइसोमर्स ऑफ पेंटेन, एग्जाम्पल टू आइसोमर्स ऑफ पेंटेन, पेंटेन का फॉर्मूला क्या आएगा, C5H12। आइसोमर्स ऑफ पेंटेन, पेंटेन का फॉर्मूला क्या आएगा, C5H12। तो पेंटेन क्या लिखोगे आप, C5H12 में क्या क्या लिखोगे, तो C5H12 फर्स्ट विल राइट ऑल फर्स्ट स्ट्रक्चर 1 2 3 4 5 कार्बन आइटम, 1 2 3 4 5 कार्बन आइटम, ओनली वन बॉन्ड, सो हाउ मेनी मोर हाइड्रोजन आइटम, 3, 1 and 1 2 बॉन्ड, यहाँ पे 2 बॉन्ड है तो यहाँ पे कितने हाइड्रोजन आएंगे, 2 बॉन्ड है, हाइड्रोजन कितने आएंगे, 2, टोटल 4 होना चाहिए ना, 3+1 4, 2 3 4 2 3 4, और यहाँ पे 2 बॉन्ड है तो हाउ मेनी मोर हाइड्रोजन, 2 हाइड्रोजन, यहाँ पे एक ही बॉन्ड है तो हाउ मेनी मोर हाइड्रोजन, 3, ये क्या आएगा हमारा एन पेंटेन, एन पेंटेन, वाई एन पेंटेन, बिकॉज ऑल कार्बन आइटम आर इन द स्ट्रेट चेन, ये हमारा कौन सा नेम रहेगा, कॉमन नेम। और अगर मैंने खाली यहाँ पे लिखा ओनली पेंटेन देन इट इज कॉल्ड एज आईयूपीएसी, एन पेंटेन इज कॉल्ड एज अ कॉमन नेम एंड ओनली पेंटेन इज कॉल्ड एज आईयूपीएसी, एन पेंटेन इज अ कॉमन नेम एंड ओनली पेंटेन इज कॉल्ड एज आईयूपीएसी। सेकेंड स्ट्रक्चर 1 2 3 4 and 5 1 2 3 4 5, correct, complete the valency of each carbon atom, already one bond is there, so how many more hydrogen, 3, already 3 bonds are there, so how many more hydrogen, 1, 2 bonds are there, so how many more hydrogen, 2, वन बॉन्ड, टोटल 4 आना चाहिए, टोटल कितना आना चाहिए, यहाँ पे ऑलरेडी एक बॉन्ड है तो कितने हाइड्रोजन आएंगे, 3, और यहाँ पे ऑलरेडी एक बॉन्ड है तो कितने हाइड्रोजन आएंगे, 3, दिस इज कॉल्ड एज अ आइसो। आइसो पेंटेन isopentane is a which name, common name, isopentane is a common name, common name क्यों, iso क्यों लिखा है यहाँ पे, because अगर यहाँ से count करोगे तो second carbon atom, ये first और ये second carbon atom, second carbon पे एक ही methyl group है, CH3 is called as a methyl group, तो second carbon के ऊपर अगर एक ही methyl group आएगा तो क्या लिखोगे, iso, और यहाँ से अगर count करोगे तो ये कौन सा रहेगा, first, ये second, ये थर्ड और ये लास्ट, लास्ट मतलब ये कौन सा रहेगा, सेकेंड लास्ट, सेकेंड लास्ट के ऊपर अगर एक ही मिथाइल ग्रुप आ रहा है तो क्या नाम लिखोगे, आइसोपेंटेन,
सेकेंड लास्ट या सेकेंड कार्बन, यहां से काउंट करोगे तो सेकेंड कार्बन आइटम, यहां से काउंट करोगे तो सेकेंड लास्ट कार्बन आइटम। अगर सेकेंड और सेकेंड लास्ट कार्बन पे अगर एक ही मिथाइल ग्रुप आ रहा है तो उसे क्या लिखोगे? आइसोपेंटेन, ये कॉमन नेम। आईयूपीएसी नेम क्या लिखोगे? 1, 2, 3, 4 ब्रांच यहाँ पे आ रहा है तो 2। सो आईयूपीएसी नेम क्या लिखोगे? 2 मिथाइल। 2 पे कौन सा ग्रुप आ रहा है? मिथाइल ग्रुप आ रहा है। 2 पे मिथाइल ग्रुप आ रहा है, 2 मिथाइल। एंड हाउ मेनी कार्बन आइटम इन द चेन? 1, 2, 3, 4। 4 इज कॉल्ड एज अ ब्यूटेन। यह हमारा आईयूपीएसी नेम 1, 2, 3, 4। तो सेकंड पे आ रहा है मिथाइल, सेकंड पे मिथाइल आएगा तो क्या लिखोगे? आइसोपेंटेन मिथाइल, CH3 इज अ मिथाइल ग्रुप। एंड अगर ब्रांच आईयूपीएसी नेम लिखना है तो यह रहेगा हमारा लॉन्गेस्ट चेन, सेकंड कार्बन पे क्या आ रहा है? मिथाइल आ रहा है तो 2 मिथाइल। सेकंड कार्बन आइटम पे मिथाइल आ रहा है तो क्या लिखोगे? 2 मिथाइल। And how many carbon atom in the chain? 1, 2, 3, 4. 4 carbon atom is called as the butane. ये हमारा IUPAC name. Third isomer. देखो यहाँ पे कितने carbon atoms हैं? 1, 2, 3, 4, 5 carbon atom. Hydrogen 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 hydrogen. सिमिलरली यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे इसमें ना काउंट करो 1, 2, 3, 4, 5 कार्बन आइटम। हाइड्रोजन 3 + 3 6 + 3 9 9 10 11 and 12 5 हाइड्रोजन, C5H12। दोनों का मॉलिकुलर फॉर्मूला सेम है। यहाँ पे तीसरा और एक आइसोमर है, और एक आइसोमर आएगा 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 Complete the valency of each. Already one bond is there, so how many more hydrogen? 3. One bond is there, so how many more hydrogen? 3. One bond is there, so how many more hydrogen? 3. And one bond is there, so how many more hydrogen? 3. और यहाँ पे hydrogen नहीं आएगा, because यहाँ पे चारों bonds हैं. 1, 2, 3, 4. All 4 bonds are there. 1, 2, 3, 4 and this structure is called as neopentane. Neopentane is a common name. Neopentane is a common name. New cube. New means new का भी use करना है. If 2 methyl groups present on, if 2 methyl groups present on second or second last carbon atom chain, carbon atom of chain are called new. New isomer or are called as a new. मतलब हमारे पास कितने methyl group रहेंगे? 2 methyl group रहेंगे. 2 methyl ग्रुप रहेंगे कहाँ पे? सेकेंड. अगर एक ही मिथाइल ग्रुप रहेगा तो क्या यूज करना है? आइसो. 2 methyl ग्रुप अगर रहेंगे सेकेंड और सेकेंड लास्ट कार्बन आइटम पे के तो क्या यूज करना है? एक मिथाइल ग्रुप ऑन विच कार्बन आइटम? फर्स्ट एंड सेकेंड, सेकेंड पे आ रहे. दोनों मिथाइल ग्रुप अगर सेकेंड पे आ जाएंगे तो क्या लिखना है? नियोपेंटेन, हमारा कॉमन नेम. और आईयूपीएसी अगर आपको लिखना रहेगा तो ये हमारा लॉन्गेस्ट है, लॉन्गेस्ट चेन. ये फर्स्ट कार्बन आइटम, ये सेकेंड कार्बन आइटम, ये थर्ड कार्बन आइटम. सेकेंड पे क्या आ रहा है? मिथाइल. और यहाँ पे भी क्या आ रहा है? मिथाइल.
मिथाइल मिथाइल दोनों जगह आते हैं, यहाँ पे क्या लिखोगे टू कॉमा टू, ये भी हमारा मिथाइल सेकंड पे आ रहा है, ये भी मिथाइल हमारा सेकंड पे आ रहा है, तो टू कॉमा टू डैश डाई मिथाइल, टू कॉमा टू डैश डाई मिथाइल एंड हाउ मेनी कार्बन आइटम इन द चेन थ्री, थ्री इज कॉल्ड एज प्रोपेन, वन टू थ्री, थ्री कार्बन आइटम इन द चेन इज कॉल्ड एज प्रोपेन, और ये हमारा कौन सा नाम रहेगा IUPAC, ये कौन सा नेम रहेगा हमारा IUPAC, करेक्ट। तो नियोपेंटेन, तो हमें एटलीस्ट यहाँ पे पता है, यहाँ पे देखो कितने कार्बन आइटम्स है, वन टू थ्री फोर फाइव कार्बन आइटम, हाइड्रोजन थ्री प्लस थ्री सिक्स, प्लस थ्री नाइन एंड प्लस थ्री ट्वेल्व, तो C5H12, और जिनका फॉर्मूला C5H12 है उन्हें हम क्या बोलेंगे आइसोमर्स ऑफ पेंटेन। तो पेंटेन के कितने आइसोमर्स है, पहला वाला आइसोमर कौन सा है एन पेंटेन, दूसरा वाला कौन सा दिया हुआ है आइसोपेंटेन, और तीसरा वाला कौन सा दिया हुआ है नियोपेंटेन। एन पेंटेन का भी यूज करना है व्हेन ऑल कार्बन आइटम आर इन द स्ट्रेट चेन इज कॉल्ड एज एन पेंटेन, व्हेन ओनली वन मिथाइल ग्रुप इज प्रेजेंट एज अ ब्रांच, ओनली वन मिथाइल ग्रुप इज प्रेजेंट एज अ ब्रांच ऑन सेकेंड कार्बन आइटम और ऑन सेकेंड लास्ट कार्बन आइटम, इट इज कॉल्ड एज आइसो, एंड इफ टू मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट एज अ ब्रांच, if two methyl group present as a branch on second or on second last carbon, ये first है तो second है, अगर ये first है ये last है तो ये second last, लेकिन second carbon के ऊपर अगर दोनों methyl group अगर branch आ रहे तो क्या use करना है हमें neopentane, correct। तो ये हमारे isomers हुए, what is isomer, compounds having the same molecular formula but different structural formula are called as what isomer, compound having same molecular formula but different structural formula are called as isomers, okay। तो ये हमने देखा isomers of butane, देखे butane के दो isomers है, एक है n butane और दूसरा है isobutane, और pentane के तीन isomers है n pentane isopentane and neopentane, molecular formula same रहेगा structural formula different रहेगा, okay। Now we are going for next heading. Methods of preparation of method of preparation of the alkane, which are the method by which we can prepare the alkane, so methods of preparation of the alkane, the first one from unsaturated methods of preparation of the alkanes and method of preparation of the alkane from unsaturated hydrocarbon, from unsaturated hydrocarbon, now unsaturated means what, yahan pe hame kya banana hai, alkane banana hai, aur alkane kisse banaoge, from unsaturated मतलब alkene या alkyne से बना होगा, तो we have to prepare the alkane, we have to prepare the alkane, but alkane from what, unsaturated hydrocarbon, correct। So first I'll write here catalytic hydrogenation of alkenes or alkynes with
with hydrogen gas gives corresponding alkane. See here, what is the first point I have said here in this? Catalytic hydrogenation of alkenes or alkyne. मतलब हमें किसका hydrogenation का मतलब क्या होगा? Addition of hydrogen. Hydrogenation का मतलब क्या हुआ? Addition of hydrogen. Hydrogenation का मतलब हुआ addition of hydrogen, और hydrogen किसमें add करोगे? Alkenes और alkynes में, correct? So and in the presence of catalyst, मतलब hydrogenation का मतलब क्या हुआ? Addition of hydrogen. Hydrogen किसमें add करना है हमें? Alkenes में, alkynes में, and in the presence of catalyst, correct? Now which catalyst we can normally use here? The normally catalyst we can use what? Finely divided फाइनली डिवाइड, मतलब पाउडर, अगर हम पाउडर ऑफ प्लैटिनम और पाउडर ऑफ पैलेडियम अगर यूज करेंगे, कैटलाइज द हाइड्रोजनेशन ऑफ अल्किन्स एंड alkynes at room temperature. At room temperature मतलब finely divided powder, अगर हम लोग powder use करेंगे, किसका? Powder of platinum और powder of palladium अगर use करेंगे, so finely divided powder of platinum और palladium will catalyze, they catalyze का काम करेंगे, और इनके प्रेजेंस में हम लोग क्या ऐड करेंगे? हाइड्रोजनेशन ऐड करेंगे टू द अल्किन और अल्काइन एट रूम टेम्परेचर. ये कंडीशन है, ये कंडीशन है. और कैन से द नेक्स्ट वन, रिलेटिवली रिलेटिवली एट हाई टेम्परेचर and pressure, relatively at high temperature and pressure, are required with finely divided nickel as the catalyst, correct? मतलब अगर normal temperature पे reaction perform करेंगे, normal temperature पे, तो क्या catalyst use करना पड़ेगा? Palladium और platinum use करना पड़ेगा. लेकिन अगर हम high temperature पे reaction perform करेंगे, तो हमें क्या use करना पड़ेगा? Finely divided nickel as the catalyst. दोनों है, यहाँ पे प्लैटिनम भी यूज कर सकते हो, पैलेडियम भी यूज करोगे, लेकिन प्लैटिनम और पैलेडियम कभी यूज करना है? अगर हम रिएक्शन परफॉर्म करेंगे कहाँ पे? रूम टेम्परेचर पे. और अगर हम रिएक्शन हाई टेम्परेचर पे परफॉर्म करेंगे तो हमें क्या यूज करना है? निकेल एज अ कैटलिस्ट यूज करना है. पर अभी रिएक्शन देखो, रिएक्शन विल टेक द फर्स्ट वन, इथीन सी एच टू डबल बॉन्ड सी एच टू is called as a ethene. How many carbon atom are there? Two carbon atom are there. One and one, two carbon atom are there, so it is called as a ethene. And carbon-carbon double bond is there, so it is called as what? Ethene. Do carbon ke liye kya use karna hai? Ethene.
कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के लिए क्या यूज करना है, इथीन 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 में क्या ऐड करना है, हाइड्रोजन। एंड हाइड्रोजन ऐड करते समय प्लैटिनम और पैलेडियम अगर ऐड करोगे वी हैव टू परफॉर्म द रिएक्शन एट रूम टेम्परेचर, और निकेल अगर ऐड करोगे तो एट हाई टेम्परेचर एंड हाई प्रेशर। ओके, इथीन में अगर हाइड्रोजन ऐड करेंगे, इथीन में अगर हाइड्रोजन ऐड करोगे तो प्लैटिनम और पैलेडियम एट रूम टेम्परेचर, अगर प्लैटिनम और पैलेडियम यूज करोगे तो रिएक्शन कहाँ पे होगा, रूम टेम्परेचर पे होगा, और अगर निकेल कैटली यूज करोगे तो क्या होगा, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे रिएक्शन होगा। और यहाँ पे एच टू मतलब दो हाइड्रोजन आइटम है, एच टू ऐड कर रहे हैं हम लोग, एच टू, तो एक एच चला जाएगा सी एच टू के पास, एक एच चला जाएगा सी एच टू के पास, एडिशन कहाँ पे हो रहा है, अक्रॉस द कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, एडिशन कहाँ पे हो रहा है, अक्रॉस द कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, एक हाइड्रोजन यहाँ पे चला जाएगा तो क्या बनेगा सी एच थ्री, एक हाइड्रोजन यहाँ पे चला जाएगा तो क्या बनेगा सी एच थ्री, और एडिशन जब अक्रॉस डबल बॉन्ड होगा डबल बॉन्ड विल चेंज टू अ सिंगल बॉन्ड। यहाँ में दो कार्बन आइटम, दो कार्बन आइटम मतलब कौन सा कंपाउंड मिला, इथ, दो कार्बन आइटम मतलब कंपाउंड कौन सा मिला, इथ, और दो कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड मतलब क्या मिला, इथेन, तो हमें इथेन मिला। ये हमारा हेडिंग था मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ द इथेन, हमारा हेडिंग क्या था, मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ द अल्केन बनाना है, अल्केन किससे बनाना है, हमें अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन से बनाना है, तो ये हमारा अल्केन है, अल्केन इज अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, तो हमें इथेन मिला। आई विल टेक अगेन फ्रॉम हियर, प्रोपीन सी एच थ्री सी एच डबल बॉन्ड सी एच टू सी एच थ्री सी एच डबल बॉन्ड सी एच टू, हाउ मेनी कार्बन आइटम, थ्री कार्बन आइटम, थ्री कार्बन आइटम इज कॉल्ड एज अ प्रो, थ्री कार्बन आइटम वन टू थ्री, थ्री कार्बन आइटम इज कॉल्ड एज अ प्रो, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड टू इट इज कॉल्ड एज वॉट, ई एन ई प्रोपीन, वन टू थ्री कार्बन आइटम सो इट इज कॉल्ड एज अ प्रो, डबल बॉन्ड टू इट इज कॉल्ड एज वॉट, ई एन ई, और यहाँ पे ऐड करोगे हाइड्रोजन, अगेन कंडीशन रिमेन्स द सेम, प्लैटिनम और पैलेडियम ऐड करोगे तो रिएक्शन कहाँ पे चलेगा, रूम टेम्परेचर पे, निकेल अगर ऐड करोगे तो रिएक्शन कहाँ पे रहेगा, हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पे, और एडिशन कहाँ पे होगा, अक्रॉस द डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड है तो एक हाइड्रोजन चला जाएगा डबल बॉन्ड के लेफ्ट साइड में और एक हाइड्रोजन चला जाएगा डबल बॉन्ड के राइट साइड, एडिशन यहाँ पे नहीं होगा, एडिशन कहाँ पे होगा, अक्रॉस द कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, एक हाइड्रोजन चला जाएगा लेफ्ट साइड ऑफ द डबल बॉन्ड और एक हाइड्रोजन चला जाएगा राइट साइड ऑफ द डबल बॉन्ड, यहाँ पे क्या मिलेगा हमें सी एच थ्री सी एच, एक हाइड्रोजन यहाँ पे चला जाएगा तो क्या बनेगा सी एच टू, और डबल बॉन्ड विल बिकम व्हाट, सिंगल बॉन्ड सी एच थ्री, और तीन कार्बन आइटम है तो इट इज कॉल्ड एज अ प्रोप, कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड आ रहा है तो इट इज कॉल्ड एज अ प्रोपेन, इट इज कॉल्ड एज अ प्रोपेन, ये हमारा हुआ प्रिपरेशन ऑफ द प्रोपेन। तो ये हमने पहले इथेन बना दिया, बाद में यहाँ पे प्रोपेन बना दिया, इथेन एंड प्रोपेन। टेक द नेक्स्ट वन, दैट इज ये हमारा डबल बॉन्ड वाले कंपाउंड को अल्केन बोलते हैं। टेक नेक्स्ट सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच, दो कार्बन आइटम के लिए क्या यूज करोगे, इथ, दो कार्बन के लिए क्या यूज करोगे, इथ, ट्रिपल बॉन्ड है इसलिए क्या यूज करोगे, वाई एन इथाइन, दो कार्बन के लिए यूज करना है इथ, कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड है इसलिए क्या यूज करना है वाई एन ई, और यहाँ पे ऐड करोगे हाइड्रोजन, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन इन द प्रेजेंस ऑफ अगेन सेम थिंग, प्लैटिनम और पैलेडियम यूज किया तो रूम टेम्परेचर पे रिएक्शन होगा, और निकेल अगर ऐड किया तो हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पे रिएक्शन होगा, करेक्ट, एंड देन H2 वन एडिशन कहाँ पे होगा, अक्रॉस द कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड, एडिशन कहाँ पे होगा, अक्रॉस द कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड, एक H चला जाएगा लेफ्ट साइड कार्बन के पास,
एक एच चला जाएगा राइट साइड कार्बन के पास, तो यहाँ पे क्या मिलेगा सी एच टू, क्या मिलेगा सी एच टू, और एक एच यहाँ पे चला जाएगा तो क्या मिलेगा यहाँ पे सी एच टू, और यहाँ पे मिलेगा डबल वन, और ये जो हमें मिला है उसमें और हाइड्रोजन ऐड करेंगे, और वापस देखो यहाँ पे क्या था ट्रिपल बॉन्ड था, तो आफ्टर एडिशन ऑफ द हाइड्रोजन ट्रिपल बॉन्ड हैज चेंज डबल बॉन्ड, और वापस हाइड्रोजन ऐड करो तो एक एच चला जाएगा इस कार्बन के पास, एक एच चला जाएगा इस कार्बन के पास, तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें सी एच थ्री सी एच थ्री, और ये हमारा बनेगा इथेन। यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया देखो सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच में हाइड्रोजन ऐड कर दिया है, हाइड्रोजन ऐड कर दिया है, एक एच चला जाएगा सी एच के पास, एक एच चला जाएगा दूसरे सी एच के पास, ट्रिपल बॉन्ड है वो चेंज होगा डबल बॉन्ड में, तो यहाँ हमारा क्या बना इथिन। और एक बार हमें इथिन मिला, फिर वापस हाइड्रोजन ऐड कर दिया, एक हाइड्रोजन चला जाएगा डबल बॉन्ड के लेफ्ट साइड में, दूसरा हाइड्रोजन चला जाएगा डबल बॉन्ड के राइट साइड में, और यहाँ पे कितना हाइड्रोजन ऐड किया यहाँ पे एक बार और यहाँ पे एक बार दो बार, तो सेम रिएक्शन, ये सेम रिएक्शन आप ऐसे भी लिख सकते हो, और सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच एंड देन आई कैन राइट डायरेक्टली हियर व्हाट टू हाइड्रोजन, ये एक बार और ये दूसरी बार टू हाइड्रोजन, एंड देन कंडीशन वो सेम ही रहेगा और हमें डायरेक्टली मिलेगा सी एच थ्री सी एच थ्री, एंड सी एच थ्री सिंगल बॉन्ड सी एच थ्री इज कॉल्ड एज इथेन, ये हमारा इथाइन। तो आइदर राइट डाउन द फर्स्ट वे, रिएक्शन ऐसे भी लिख सकते हो, दो स्टेप में लिख सकते हो, और रिएक्शन सिंगल स्टेप में लिख सकते हो। सिंपल क्या था देखो, हमें अल्किन में क्या ऐड करना था हाइड्रोजन, तो मिलेगा अल्किन, यहाँ पे प्रोपीन में क्या ऐड कर दिया हाइड्रोजन, तो हमें क्या मिला प्रोपीन, और यहाँ पे ये अल्काइन, ये कंपाउंड क्या है अल्काइन है, कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड आर कॉल्ड एज अल्काइन, अल्काइन में हाइड्रोजन ऐड करोगे तो क्या मिलेगा इथीन, और इथेन में वापस हाइड्रोजन ऐड करोगे तो क्या मिलेगा इथेन, लेकिन यहाँ पे दो बार हाइड्रोजन ऐड कर दिया है, तो दो बार एक साथ भी लिख सकते हो आप, एक साथ लिखोगे तो सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच दो हाइड्रोजन ऐड, मतलब यहाँ पे दो हाइड्रोजन यहाँ पे चले जाएंगे और दो हाइड्रोजन यहाँ पे चले जाएंगे, दो हाइड्रोजन इधर चले जाएंगे तो क्या बनेगा सी एच थ्री, दो हाइड्रोजन यहाँ पे चले जाएंगे तो क्या बनेगा सी एच थ्री, और हमें मिलेगा इथेन, और ट्रिपल बॉन्ड विल चेंज टुवर्ड सिंगल बॉन्ड। तो ये हमारा फर्स्ट प्रिपरेशन हुआ, क्या था प्रिपरेशन, प्रिपरेशन ऑफ द अल्केन फ्रॉम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, अनसैचुरेटेड मतलब किसे बनाना था हमें, वी वांट टू प्रिपेयर फ्रॉम अल्किन एंड वी वांटेड टू प्रिपेयर फ्रॉम अल्काइन, अल्किन और अल्काइन, ये हमारा प्रिपरेशन हुआ, रिमेनिंग पार्ट विल डू इट इन द नेक्स्ट लेक्चर, लेकिन ये रिएक्शन लर्न करो, ये रिएक्शन तुम्हें लर्न करने हैं, करेक्ट। यहाँ पे क्वेश्चन कैसे आ सकता है, यहाँ पे अगर क्वेश्चन अगर आपको लिखना है क्वेश्चन कैसे आएगा, हाउ विल यू प्रिपेयर How will you prepare ethane from, how will you prepare ethane, हमें ethane बनाना है, ethane किसे किसे बना सकते हैं, देखो ethane किसे बनाया हम लोगों ने, ethene से बनाया, और यहाँ पे भी मैंने ethane बनाया, किसे बनाया ethane से बनाया, so how will you prepare ethane from ethene and from ethane, तो आपको मालूम होना चाहिए हाउ विल यू प्रिपेयर द इथेन फ्रॉम इथिन एंड इथाइन, अगर इथिन से बनाना है तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा, इथिन से बनाना है तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा, करेक्ट, और इथाइन से बनाना है तो ये इथाइन से आएगा, और सेकंड क्वेश्चन हाउ विल यू प्रिपेयर प्रोपेन फ्रॉम प्रोपेन, हाउ विल यू प्रिपेयर द प्रोपेन, ये हमारा प्रोपेन बनाना है, इससे बनाया हुआ है प्रोपेन से बनाया,
प्रोपेन किससे बना हुआ है, प्रोपेन से। तो ये उसके ऊपर के बेस्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे क्वेश्चन समझने के लिए आना चाहिए। तो पहले में था हाउ डू प्रिपेयर द इथेन फ्रॉम इथीन एंड इथाइन, ओके। और दूसरे में क्या था, हाउ डू प्रिपेयर प्रोपेन फ्रॉम प्रोपेन, करेक्ट। तो विल स्टॉप इट ओवर हियर, रिमेनिंग पार्ट विल डू इट इन द नेक्स्ट लेक्चर।